आज का ये वीडियो स्पेशली उन कस्टमर्स के लिए है जो एक अच्छा वॉशिंग मशीन लेने का प्लान कर रहे हैं एंड फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन नहीं खरीदने के उनके अपने कुछ पर्सनल रीजंस हो सकते हैं। तो आज मैं आपके सामने एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आया हूँ जो टॉप लोडिंग कैटेगरी से है, जिसमें आपको कैपेसिटी है वो बड़ा मिलता है, जिसका बिल्ड क्वालिटी आपको काफी प्रीमियम मिलता है एंड उसमें जो टेक्नोलॉजी है वो काफी एडवांस मिलती है। अगर उसमें फीचर्स की बात करूँ तो काफी यूनिक फीचर उसमें उसके अंदर मिल जाते हैं एंड अपने सेगमेंट की वो सबसे बेस्ट वॉशिंग मशीन है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Whirlpool 360 Bloomwash Pro Plus वाले मॉडल की। ये मॉडल आपको दो साइजेस में मिलता है, 10.5 kg एंड 13 kg। आइए देखते हैं मॉडल आपको कैसा दिखता है। तो आइए बात करते हैं इस वॉशिंग मशीन के कुछ यूनिक फीचर्स के बारे में, जिसमें आपको पहला फीचर मिलेगा 360 Bloomwash एक्शन का। इस वॉशिंग मशीन के अंदर जो कपड़ों का मूवमेंट आपको मिलेगा वो पूरा 360 डिग्री का मिलेगा एंड जो मोटर इसके अंदर यूज की गई है वो इंटेलिजेंट ड्रैग ड्राइव मोटर यूज की गई है, जिसमें बेल्ट एंड पुली ना होने की वजह से इसका साउंड एंड वाइब्रेशन कम हो जाता है एंड जो मोटर का वॉटेज आपको मिलता है वो 770 वॉट का मोटर मिलता है, तो काफी पावरफुल मोटर इसके अंदर मिल जाती है। फिर हम बात करते हैं इसके सेकंड फीचर की, तो ऑटोमेटिक डोजिंग सिस्टम का आपको उसके अंदर फीचर मिल जाता है। अब बेसिकली ये वाला फीचर आपको जितने भी फ्रंट लोडिंग के टॉप नॉच और एक्सपेंसिव मॉडल होते हैं उसमें ये फीचर आपको देखने को मिलता है। इसमें क्या है कि आपको बार बार मैनुअली आपको आपका डिटर्जेंट या आपका सॉफ्टनर आपको फिल नहीं करना पड़ेगा। आपने एक बार उसमें अपने सॉफ्टनर डिटर्जेंट डाल दिया तो अप टू 30 वॉशेस तक का आप इसमें आप ले सकते हैं। तो ये काफी यूनिक फीचर है कि मशीन प्रोग्राम के हिसाब से, कपड़ों के हिसाब से अपने आप उस डिटर्जेंट को और सॉफ्टनर को डिस्पेंस करती है। तो ये ऑटोमेटिक डोजिंग सिस्टम का आपको फीचर्स वॉशिंग मशीन में देखने को मिल जाता है। इसके थर्ड फीचर की बात करते हैं तो हॉटमैटिक टेक्नोलॉजी का इसके अंदर आपको फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको वार्म वाटर में वॉशिंग मिल जाती है। गर्म पानी में आप इस मशीन के अंदर कपड़े धो सकते हैं। वो गर्म पानी सिर्फ ऐसे ही सिंपल गर्म पानी नहीं है, इसके अंदर आपको एडवांस माइक्रो प्रोसेसर एंड इंटेलिजेंट सेंसर लगा हुआ है, जिसकी हेल्प से वो फैब्रिक के डेटा को एनालाइज करता है और अकॉर्डिंगली टेम्परेचर के डिग्री को वेरिएट करता है कि आपको कितना डिग्री टेम्परेचर किस पर्टिकुलर कपड़े को चाहिए। तो ये सब चीजें इस आपको हॉटमैटिक टेक्नोलॉजी के अंदर देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट आपको मिलता है 6 सेंस स्मार्ट स्लाइडर। ये वन टच ऑपरेशन है, जिसमें वॉशिंग मशीन का सेंसर चेक करता है कपड़ों का वजन कितना है, उसके हिसाब से वो प्रोग्राम चूज करता है, उसके हिसाब से वो पानी चूज करता है एंड उसके हिसाब से वो वाटर का फ्लो भी चूज करता है कि कितना वाटर का फ्लो चाहिए। इस सब चीजों के कॉम्बिनेशन से आपको जो वॉशिंग क्वालिटी है और ज्यादा इंप्रूव मिल जाती है। नेक्स्ट आपको मिलता है इंटेलिजेंट वेरिएबल सिस्टम टेक्नोलॉजी। इस टेक्नोलॉजी की हेल्प से वॉशिंग मशीन चेक करती है जो कपड़ा आपने इसके अंदर डाला है वो कितना गंदा है, हैवी गंदा है, मीडियम गंदा है या फिर आपका बिल्कुल स्लाइटली गंदा है। ये सब चीजें चेक करके वो वॉशिंग एंड रिंसिंग का स्ट्रेंथ डिसाइड करता है कि कितनी स्ट्रेंथ से वॉशिंग करनी है और रिंसिंग करनी है। इसकी हेल्प से जो आपको रिजल्ट मिलते हैं वो काफी ऑप्टिमम मिलते हैं। नेक्स्ट मिलता है आपको रिसर्कुलेशन स्प्रे। इस वॉशिंग मशीन के टब के ऊपर आपको एक डक्ट देखने को मिलेगा। उस डक्ट के अंदर से कंसंट्रेट फॉर्म में जो डिटर्जेंट का सॉल्यूशन है वो कपड़ों के ऊपर स्प्रे होता है, जिसके हेल्प से जो डिटर्जेंट है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है आपके सारी फैब्रिक्स में। वहां पर आपको जो वॉशिंग के रिजल्ट है वो इवन मिलेंगे, हर कपड़े आपको अच्छे से आपको इवनली वॉश आपको देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके वॉशिंग प्रोग्राम्स की। तो डिफरेंट फैब्रिक के हिसाब से आपको इसमें डिफरेंट प्रोग्राम देखने को मिल जाते हैं। तो जैसा कपड़ा आपने इसमें वॉश करना है उसके हिसाब से आप अपना प्रोग्राम चूज कर सकते हैं। इसके ड्रम की बात करें तो स्टेनलेस स्टील का ड्रम इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर गहराई भी उसकी काफी अच्छी मिलती है और काफी चौड़ा आपको ड्रम इसके अंदर देखने को मिलता है। इसकी हेल्प से जो कपड़ों का मूवमेंट है वो बहुत अच्छे से इसके अंदर होता है। सॉफ्ट क्लोजिंग लिड देखने को मिल जाती है, तो जिसका आपका अपर का जो ढक्कन है वो धीरे धीरे आपको डाउन होता है। देन बात करते हैं इसकी कंट्रोल पैनल की, तो फुल टच कंट्रोल पैनल इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है, तो काफी प्रीमियम लगता है इसका कंट्रोल पैनल। लास्ट में बात कर लेते हैं इसके कुछ अदर फीचर्स के बारे में। तो चाइल्ड लॉक का फीचर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। इसका जो कंट्रोल पैनल है उसको आप चाइल्ड लॉक की हेल्प से आप लॉक कर सकते हैं ताकि कोई प्रोग्राम को डिस्टर्ब ना कर सके। 4 लेवल ऑफ ड्राइंग इसके अंदर आपको मिल जाती है, तो ड्राइंग का लेवल भी आप सेट कर सकते हो कि कितना % आपको कपड़ा ड्राई चाहिए। इसके वाटर कंजम्पशन की बात करो तो 13.28 लीटर पर केजी पर साइकिल का इसके अंदर आपको वाटर कंजम्पशन देखने को मिलता है। इसके पावर कंजम्पशन की बात करूं तो 0.0098 किलोवाट आवर पर केजी पर साइकिल का इसके अंदर आपको पावर कंजम्पशन देखने को मिल जाता है। फिर हम बात करते हैं इसकी वारंटी की, तो 3 ईयर का इसके अंदर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी एंड 12 साल का इसके अंदर आपको मोटर वारंटी देखने को मिल जाता है।
तो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस प्रेजेंटेशन वीडियो। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।